ये है सर्दियों का पावर हाउस। कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल से भरपूर, थकान कमजोरी दूर, इम्यूनिटी होगी बूस्ट। सुपर हेल्दी और सुपर फूड वाली सिर्फ 4 चीजों से बनी ऐसी बर्फी, मुरमुरा पीनट चिक्की का भी स्वाद आएगा, तिलकुट का भी स्वाद आएगा और लड्डुओं का भी स्वाद आएगा। सारी चीजें वो ली हैं जो हम अक्सर मकर संक्रांति पर भी जरूर खाते हैं। वो भी ये बनेगी बिना घी ड्राई फ्रूट्स का खर्चा और बिना किसी दूध मावा चाश। टेस्टी, हेल्दी और फटाफट बनने वाली तिल मुरमुरा गजक बर्फी बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे एक बड़ी कटोरी तिल। तो यहाँ मैंने कटोरी से सारा माप किया है जिससे आप सभी लोग बिल्कुल आसानी से उसको तैयार कर लें। ग्राम में ये मैंने 150 ग्राम तिल लिए हैं। तिल 2-3 प्रकार के आते हैं, आप कोई भी ले सकते हैं। ये हल्का बादामी वाला तिल होता है, मैंने वो ले लिया है। सफेद तिल हो आपके पास, नायलॉन तिल जिसे बोलते हैं, तो वो भी ले सकते हैं। दूसरी चीज जो हमारी बर्फी को सुपर सॉफ्ट भी बनाएगी, टेस्टी भी बनाएगी और पौष्टिक बनाएगी, और वो है मूंगफली। तो यहाँ पर ये छोटी वाली कटोरी मैंने मूंगफली ली है। कच्ची मूंगफली होती है ना, बस ये मैंने वो ली है। तो मूंगफली आप ऐसे समझिए वजन से लगभग 75 ग्राम है। तो 1 कप अगर तिल ले रहे हैं तो आधा कप मूंगफली। अब जो नेक्स्ट चीज जाएगी मकर संक्रांति स्पेशल, वो होता है मुरमुरा। टेस्टी भी, हेल्दी भी। तो यहाँ पर इसी छोटी कटोरी से मैंने लिया है 10 ग्राम मुरमुरा, क्योंकि मुरमुरा वजन में हल्का होता है इसलिए इसका वेट 10 ग्राम ही है। कटोरी सेम है। तो बड़ी कटोरी तिल, 2 छोटी कटोरी मूंगफली और मुरमुरा, मतलब कप से आधा कप मुरमुरा है। तो यहाँ पर बस कुछ नहीं करना है, गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई, फ्लेम को कर देंगे लो मीडियम। सबसे पहले हमें भूनने होंगे अपने तिल। सारे तिल यही डालकर लगातार चलाते हुए तिल को हल्का सा हमें भूनना है कि ये फूले फूले हो जाए, कच्चापन निकल जाए और कलर ना चेंज हो। हल्का सा ही कलर चेंज होगा। ज्यादा भून लेंगे या ओवर कुक कर लेंगे तो कड़वाहट पकड़ लेंगे। सिर्फ 2 मिनट का काम है, लगातार चलाते जाएं। लीजिए तिल हमारे भुन गए हैं, देख सकते हैं फूले फूले हो गए, कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है। तो सारे तिल यहीं पर निकाल लेंगे। अब इसी में हम अपनी मूंगफली को भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, बस 2 मिनट। जब हम तिल गुड़ लड्डू बनाने की सोचते हैं तो उसमें ध्यान रखना पड़ता है उस गुड़ की चाशनी का। इस बर्फी को बनाने के लिए आपको कोई चाशनी नहीं बनानी है। और तिल गुड़ लड्डू, सब तरह की चिक्की आप कैसे बना सकते हैं, सभी वीडियोस का लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है। उनको देखकर आप वो भी परफेक्टली घर में तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए मूंगफली भी हमारी हल्की सी भुन गई है, छिलका अपने आप से हटना शुरू हो गया है। इसे भी निकाल लेंगे और रगड़ कर छिलका साफ कर लेंगे। अब इसी में हम भून लेंगे हमारे मुरमुरे। मुरमुरा इस बर्फी को बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनाता है और जो मुरमुरे का क्रंच है बर्फी में जब आता है तो बहुत ही मस्त लगता है। लीजिए हमारे मुरमुरे भी भुन गए हैं, तो बस गैस को बंद कर देंगे, इसको भी निकाल लेंगे। सभी चीजों को हल्का ठंडा होने देंगे और बस उसके बाद हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार। पहले तिल को हल्का दरदरा सा पीस लेंगे। थोड़े से तिल में बचा रही हूँ साबुत, इसका यूज हम बाद में करेंगे। ये देखिए बिल्कुल फाइन नहीं करना है, ऐसा मोटा मोटा रहने देना है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब मुरमुरे और मूंगफली को भी पीस लेंगे। थोड़ी सी मूंगफली साबुत में निकाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने मूंगफली का छिलका हटा दिया था, चाहे तो आप छिलका सहित ले लें। तो यहाँ पर मुरमुरे और मूंगफली को भी दरदरा सा पीस लेंगे, मोटा मोटा। कोई भी चीज फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। ये देखिए इस तरह सभी को निकालकर एक प्लेट में मिक्स कर लेंगे और साथ ही यहाँ डाल देंगे फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर। लीजिए हमारा बर्फी का मिक्सअप बिल्कुल तैयार। इस बर्फी को बनाने के लिए ना तो चीनी चाशनी की जरूरत है और ना किसी मावा दूध की। अब बस फटाफट से चढ़ाएंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे 1 बड़ा चम्मच देसी घी। ज्यादा घी बिल्कुल नहीं चाहिए, घी से शाइन आएगी, सॉफ्टनेस आएगी बर्फी में और टेस्ट भी बहुत एनहांस हो जाएगा। और लो मीडियम फ्लेम पर ही यहाँ पर हम डालेंगे 1 बड़ी कटोरी गुड़। तो जितना सामान हमने लिया है वो वजन से लगभग 230 से 240 ग्राम के करीब है। तो 250 ग्राम मैं यहाँ ले रही हूँ गुड़। थोड़ा सा ही उस मात्रा से हमें गुड़ को ज्यादा लेना है। साथ ही यहाँ पर डालेंगे 2 बड़ा चम्मच पानी, जिससे गुड़ बिल्कुल बढ़िया से मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर गुड़ को बढ़िया से पका लेंगे, बस इतना भर कि इसमें हल्के से बबल आ जाए और जो गुड़ है वो हल्का पफी से दिखाई दे। ये देखिए इस तरह, ये देख रहे हैं गुड़ में हल्के से बबल आ रहे हैं और ये फूला फूला दिख रहा है। बस अब हमें कोई चाशनी वगैरह कुछ बनाने की जरूरत नहीं है, ना कोई तार चेक करने की। जब इस तरह से सब चीजें पिघल जाएं, गुड़ घी को अब्सॉर्ब कर ले और फूला फूला दिखे, बस लो फ्लेम पर सारा जो अभी मिक्स हमने तैयार किया ना बर्फी वाला, वो सारा यहीं पर डाल देंगे और लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे कि ये जो मिक्स है वो हल्का सा पैन छोड़ दे। बहुत ज्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी सूखने लगता है, ड्राई होने लगता है। अगर ज्यादा ओवर कुक कर देंगे तो बिखरी बिखरी हो जाएगी। और यदि ऐसा हो भी जाए तो टेंशन मत लीजिएगा, गुड़ की मात्रा थोड़ी और बढ़ा लीजिएगा। और यदि ऐसा सूखा सूखा आपको लगे तो कोई टेंशन नहीं, थोड़ा सा गुड़ और क्रश करके डाल दीजिएगा, वो मेल्ट होके बराबर हो जाएगा। अब गैस को बिल्कुल बंद कर देंगे और ये देखिए इसका टेक्सचर पैन भी छोड़ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट मुलायम कंसिस्टेंसी है। इससे ज्यादा इसको बिल्कुल ओवर कुक नहीं करेंगे क्योंकि ठंडी हो जाने के बाद ये और थिक हो जाएगा। अब यहाँ पर बर्फी जमाने के लिए मैंने लिए ये स्टील की थाली। थोड़ा सा घी डालकर ग्रीस कर लीजिए, कुछ भी नहीं करना, बहुत ही आसान है। और सारे मिक्स को थाली पर निकाल लेंगे। ये देखिए
और बस एक कटोरी या स्पैटुला से इस तरह से लेबल कर देंगे और जल्दी से गरम में ही जो हमने तिल बचाए थे ना साबुत वाले, वो इसके ऊपर हल्के हल्के से डाल देंगे डेकोरेशन के लिए। और जो मूंगफली बचाई थी उसको भी मैंने हल्का सा बेलन से क्रश कर लिया, वो भी यहीं पर डाल देंगे। कितनी सुंदर दिख रही है। आप इसको ड्राई फ्रूट्स वगैरह से भी सजा सकते हैं, ड्राई फ्रूट अंदर भी ऐड करना चाहे तो वो भी डाल सकते हैं। और हल्का से इसको इस तरह से प्रेस कर देंगे जिससे सब चीजें सेट हो जाए और बढ़िया से बर्फी को इसी तरह जमने देंगे। सिर्फ 20 मिनट में ही ये बिल्कुल बढ़िया सेट होकर के तैयार हो जाएगी। और लीजिए हमारी तिल मुरमुरा गुड़ गजक बर्फी है बिल्कुल तैयार, एकदम परफेक्ट सेट हो गई है। और ये देखिए, इसको अपनी मनचाही शेप में कट कर लीजिए। बनाना बिल्कुल बनता है, ये देखिए इसका टेक्सचर। ये देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ, है ना एकदम सॉफ्ट। मुंह में रखो और घुल जाए मक्खन की तरह। 3 to 4 स्वाद आपको एक ही बर्फी में आ जाएंगे। जरूर से बनाइएगा, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है। ये गजक बर्फी आप जरूर से बनाइए, बहुत पसंद आएगी। और सबसे अच्छी बात, इस तरह बना करके आप एयर टाइट बॉक्स में भर करके रख लीजिए, पूरा 1-1.5 महीने चल जाएगी, बिल्कुल खराब नहीं होगी। मतलब ऐसा टेस्ट है ना कि खाने के बाद आप इसी को ढूंढेंगे। तो ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारी तिल मुरमुरा पीनट गुड़ गजक बर्फी। जरूर बनाएं, मुझे जरूर बताएं कैसी लगी आपको आज की ये मकर संक्रांति और विंटर स्पेशल रेसिपी।